चुड़ैल एक बकेट में मछलियाँ पकाने के लिए ले जा रही होती है। चंटू चुपके से उसके पीछे पीछे जाता है और एक एक मछली निकालकर बंटू की तरफ फेंकता है। ऐसे ही दोनों सारी मछलियाँ ले लेते हैं और घर आकर पकाते हैं और खाना खाने बैठ जाते हैं। तभी चुड़ैल वहाँ आती है। तुम दोनों ने मेरी मछलियाँ ली है, चलो जल्दी से दे दो। अरे चुड़ैल आंटी, देखो हमारे खाने में मछली आपको कहीं दिख रही है क्या? चुड़ैल सब खाना देख लेती है। उस बर्तन के नीचे क्या छिपाया है, उसे उठाओ। ठीक है आंटी, देखो इस बर्तन के नीचे आपको कहीं मछली दिख रही है क्या? अरे अरे मेरी मछली किसने ले ली? अरे मेरी मछली किसने ले ली? ये बोलते हुए चुड़ैल वहाँ से चली जाती है।